हाँ जी दोस्तों स्वागत है तेजे अपने चैनल माई होम स्टाइल कुकिंग इस सर्दी भरे मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े गाजर पाक या खीर हलवा एजियाँ रैसपियां मिल जाए तो खाने बहुत मज़ा लगता है तो चटपटे मिर्ची पकौड़े तो बहुत ही वजिए लगते हैं अज असी मिनट बनने वाले चटपटे मिर्ची पकौड़े बनावे जो बिना आलू उबाले बनावे इसलिए असी मोटिया मिर्चा लै लिया हैं उसके दे सेंटर कट लगा लिया है उस थोड़ा जहा नमक चाट मसाला फिल कर लिया है ताकि जो अभी मिर्चा खाइए सूँ अंदरों फिक्किया ना लगन एक छोटा प्याज कट किया है अद्धा टमाटर कट कर लिया है एक हरी मिर्च जो तीखी वाली होंगी ना वो कट कर ली है जे तुम तिखा कट खाते हो तो हरी मिर्च न सिप भी कर सकते हो हम इस एक कप बेसन लिया है और स्वाद अनुसार नमक पाया है प्याज टमाटर हरी मिर्च कटे हुए पा देते हैं एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर पाया है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर पाया है आधा चम्मच असी इस आमचूर पाउडर पाया है तो एक चुटकी खान वाला सोडा मिठा सोडा जिन्हों कहते हैं पा दिता है जिसना साढ़े पकौड़े बहुत ही फुले फुले, फुले फ्लफी कुरकरे खस्ता बनन गए तो बहुत ही क्रिस्पी बनन गए स्विच पा के गाढ़ा घोल तैयार कर लेता है घोल गोल् गाढ़ा ही रखना है ताकि मिर्ची उत्ते बेसन की अच्छी कोटिंग हो जाए एक परत एक लेयर सैट हो जाए उन्हें एक मिर्च लीती है इसमें चम्मच की सहायता न इस उपर घोल पाके कोटिंग कर देनी है बेसन की या फिर जो मिर्च की डंडल है उसू पकड़ के उसू बेसन चारों तरफ न घुमा देना है ताकि मिर्ची तो बेसन के कोल चंकी तरह कोटिंग हो जाए उन्हें कढ़ाई में तेल गर्म किया है उस मिच न पा दिता है तो मीडियम टू हाई फ्लेम से इन्हों दोनों साइड तो गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है साढ़े गर्मा गर्म टेस्टी बिना आलू क्रिस्पी मिर्ची पकौड़े रैडी हैं जो तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट से सबसक्राइब करना ना भूल्यो